अरे राहुल, ये गन्ना तो बहुत मीठा है। अरे हाँ हाँ, मुझे भी पता है। जल्दी से मुझे नेट बोल्ट दो। अरे दे रही हूँ, बस ये लग गया। ये लो। तो अब मैं जल्दी से इस नेट बोल्ट को इसमें लगा देता हूँ। अरे हाँ राहुल, ये तो लग गया। अरे बाप रे बाप, ये तो बहुत भारी है। जल्दी जल्दी चलो। अरे हाँ हाँ, मैं तो ले चल रहा हूँ, तुम ही जल्दी चलो। अरे राहुल जल्दी पकड़ो, ये तो अभी गिर जाएगा। अरे हाँ हाँ, छोड़ दो, मैं इसमें कील फिट कर देता हूँ जिससे हाले भी ना। तो कील तो मैंने इसमें लगा दी है, अब इसमें बिल्डिंग भी कर देता हूँ। अरे यार, राहुल को भूख लगी होगी। चलो मैं जल्दी से आग जलाकर मस्त तरीके से गन्ने का जूस निकाल लेती हूँ। तो अब आग तो जल चुकी है, अब मैं इसके ऊपर जाली रखकर गन्ने को रख देती हूँ। और फिर इसके मुंह के पास एक कटोरी को रख देना है जिससे सारा रस इसी में गिरे। अरे मैंने दूसरा बॉक्स देना। अरे हाँ राहुल, अभी लाती हूँ। पार्ट 2 के लिए जल्दी से सभी लोग लाइक सब्सक्राइब कर दो।